आज हम पढ़ेंगे लॉन्ग वावल साउंड, ई ए को लेकर और ओ ई को लेकर। पिछले क्लास में हमने क्या पढ़ा था? ए आई ओ ए वावल्स को लेकर कुछ वर्ड्स हमने पढ़ा था। अब हम पढ़ेंगे ई ए को लेकर। देखो ई ए वावल्स को लेकर हम कैसे वर्ड्स को बनाते हैं। देखो टी ई ए, टी ई ए, क्या हुआ? टी। देखो मैंने पहले से ही बोला था, अगर एक वर्ड में दो वावल्स यूज होते हैं तो फर्स्ट वन साउंड्स लॉन्ग, सेकेंड वन साइलेंट। यहाँ पर देखो टी में फर्स्ट वन साउंड्स लॉन्ग, ई लॉन्ग साउंड आता है ना, टी ई लॉन्ग साउंड आता है ना, ए साइलेंट रहता है, ए का साउंड नहीं आता है। उसी तरह टी बीच, टीचर, यहाँ पर देखो टी दो वावल्स है। कौन कौन वावल्स है? ई ए, ई का साउंड आता है, ए साइलेंट रहता है। टी में देखो उसी तरह ई का साउंड आता है, ए साइलेंट रहता है। बी में देखो साइलेंट रहता है। उसी तरह देखो एफ एल ई ए क्लीन, टी ई ए एफ टीम, बी ई ए सी एच बीच, टी ई ए सी एच ई आर टीचर। उसी तरह ये सब दो वावल्स को लेकर वर्ड्स हैं, ई ए को लेकर वर्ड्स हैं। आप देखेंगे पेज नंबर 16, ओ हाइफन ई। देखो ओ हाइफन यू ई, देखो हाइफन हमने क्यों दिया? क्योंकि ओ के बाद एक कॉन्सोनेंट आएगा, उसके बाद ई वावल आएगा। देखो एक वर्ड देखते हैं, रोज, आ ओ एस ई। यहाँ पर देखो ओ कहाँ पर है, ई कहाँ पर है? यहाँ पर ओ है, यहाँ पर ई है। ओ के बाद कौन है? एक कॉन्सोनेंट है, एस एक कॉन्सोनेंट है, तो आर ओ एस ई रोज। कौन सा वावल का साउंड आता है? रोज में ओ का साउंड आता है, ओ साउंड्स लॉन्ग, ई साइलेंट रहता है। उसी तरह नोज, एन ओ एस ई नोज, बोन, बी ओ एन ई बोन, नोड, एन ओ डी ई नोड, कोड, सी ओ ए टी COTE कोड, होल HOLE होल, पोल POLE पोल। यहाँ पर देखो दो एक वर्ड में दो वावल्स यूज होते हैं। कौन कौन से वावल्स है? यहाँ पर देखो ओ, उसके बाद ई, ओ के पास एक कॉन्सोनेंट, उसके बाद वावल। यहाँ पर इसी तरह दो वावल्स को लेकर ये सब वर्ड्स बनाया गया है।